हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर कोर्स मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड। दिस इज लेक्चर नंबर 15 एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस प्रिंसिपल स्ट्रेस एंड हिच प्लेन। टू अंडरस्टैंड द प्रिंसिपल स्ट्रेस, फर्स्ट वी शुड अंडरस्टूड हाउ नॉर्मल स्ट्रेस बिहेव, बिकॉज बेस्ड ऑन द डेफिनेशन द प्लेन ऑन विच शियर स्ट्रेस टेंजेंशियल स्ट्रेस इज जीरो आर नोन एज प्रिंसिपल प्लेन। स्ट्रेस एक्टिंग ऑन प्रिंसिपल प्लेन आर नोन एज प्रिंसिपल स्ट्रेस। हियर वन थिंग वी शुड नो, वन प्लेन वेयर स्ट्रेस इज शियर स्ट्रेस इज जीरो विल बी प्रिंसिपल प्लेन, ऑन देन प्लेन दैट प्लेन स्ट्रेस इज नोन एज प्रिंसिपल स्ट्रेस। विच स्ट्रेस? नॉर्मल स्ट्रेस एक्टिंग ऑन प्रिंसिपल प्लेन इज नोन एज प्रिंसिपल स्ट्रेस। मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस इज टर्म अस मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस एंड मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस इज नोन अस माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस। हियर इफ देर इज नो शियर स्ट्रेस ऑन दैट टाइप कंडीशन, बिकॉज हियर नो शियर स्ट्रेस इज एक्टिंग इन दिस कंडीशन, नॉर्मल स्ट्रेस मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस विल बी प्रिंसिपल स्ट्रेस and that we will get in this plane only. This will be one plane and this will be one plane because there is no shear stress. And here also you can see, when theta equal to 0 this will be maximum, when theta equal to 90 cos 2 into 90 equal to cos 180 equal to minus 1, that time we also will get minor normal stress. That means this plane is one and here another one, and both plane will be at 90 angle. Okay, and here also you can see, on that both plane theta 0 equal to 0, theta 90 into 2 equal to 180, sine 180 equal to 0. So both time this is 0 and that time normal stress is maximum stress and that stress will be principal stress. But what happened when shear stress also acting? This is pure normal stress, two direct stress are acting, that time they will be normal stress will be principal stress. But when shear stress will be act, this will be different case. So to understand that one, please see this one. Here is one example. This is cylindrical bar. Okay, here we make two square shape. One is this way along the axis of the circle or cylinder, and one at 45 to the circle. And we will apply some torsional force, and see what is happening. Okay, first one is at 90 angle, and also we draw some line, and second one at 45 angle. Let's apply torsional force. You can see one become rhombus shape and one is in rectangular shape. This one in rectangular shape, this one in rhombus shape. Okay, let's check here. This one become this type rhombus shape, and this square become after applied load as a rectangular. That means in first case shear force is acting, in this case shear force is acting, due to that its shape become change. Okay, because we are applying only torsional force, so pure shear is here. In second case there is no shear, only longitudinal force acting along 45 angle, longitudinal stress acting, due to that its shape is not changing, only elongating, and this along this axis elongation, here reduction in width. Here we can say if we change this angle, if we change the angle of the part, some places there is only normal stress
ऑन दैट प्लेन, नॉर्मल स्ट्रेस ऑन दैट प्लेन वेयर नो शियर स्ट्रेस इज नोन एज प्रिंसिपल स्ट्रेस. दिस इज ड्यू टू ओनली प्योर शियर स्ट्रेस अप्लाइड टॉर्सनल स्ट्रेस. इफ देयर बोथ विल बी एक्ट, सिनेरियो विल बी समथिंग डिफरेंट, बिकॉज हियर ओनली शियर, सो एट 45 एंगल वी गॉट नॉर्मल स्ट्रेस मैक्सिमम. ओके, लेट्स टेक वन एग्जाम्पल एंड वी विल सी हाउ इट इज वर्किंग. इन प्रीवियस क्लास वी ऑलरेडी डिस्कस स्ट्रेस ऑन इंक्लाइन प्लेन. सिमिलरली दिस इक्वेशन, द टेंसाइल स्ट्रेस एट ए पॉइंट अक्रॉस टू म्यूचुअल परपेंडिकुलर प्लेन आर 120 न्यूटन पर mm स्क्वायर. सिग्मा 1 गिवन अस, सिग्मा 2 गिवन अस. डिटरमाइन द नॉर्मल एंड टेंजेंशियल एंड रिजल्टेंट स्ट्रेस ऑन ए प्लेन इंक्लाइन एट 30 डिग्री टू द एक्सिस ऑफ माइनर स्ट्रेस. ओके, सो फर्स्ट वी नीड टू ड्रॉ द फिगर. हियर 60 डिग्री सिग्मा 2, सॉरी 60 न्यूटन पर mm स्क्वायर. सिग्मा 1 120 न्यूटन पर mm स्क्वायर एंड एट 30 एंगल वी नीड टू फाइंड आउट सिग्मा n. मीन्स हियर बेस्ड वी हैव डिराइव दिस फॉर्मूला फॉर दिस वन एंड वी गॉट दिस हियर सिग्मा t दिस साइड सिग्मा n. This is formula to find out normal stress. Using this formula, we can find out sigma n. Okay. If you put the value, you will get the answer. There is no problem. To find out tangential stress, we have another one formula. This one, sigma 1 minus sigma 2 divided by 2 sine 2 theta. From here, you will get sigma 2, sigma t. And resultant stress will be sigma r will be square root of sigma n square plus sigma t square. Using this formula you will get. Okay, but we will check how sigma n is varying. Here you can see this is varying with respect to theta, and sigma t also varying with respect to theta. Let's we'll solve this problem using MATLAB. I already written code for this one. Sigma 1 equal to 120 we took, sigma 2 equal to 60, and we will check from 0 to 180 degree first. 0 to 180, how normal stress is changing. Now we will check how normal stress changing with respect to angle, normal stress, shear stress and resultant stress. I already written the code. I am running the code. Okay, so we got this type figure. In this figure you can see this one, first green one line here, that is normal stress, that is small straight line. Okay, initially at 0 degree. Okay, okay. Now we got the figure. This is only for 0 to 180 degree. Here at 0 degree sigma n equal to 120. Means this we have this type figure, no? Here at acting 120, this side 120, this side 60, this side 60. From here you can see this one at 0 degree, this sigma n equal to 120, this one is sigma t tangential stress 0, and resultant stress is here same as sigma n. Okay, if you go some here at 45 degree,
एट 45 डिग्री, टेंजेंशियल स्ट्रेस इज 30, एट 0 डिग्री इट इज 0, यू कैन सी हियर हाउ इट इज चेंजिंग द वैल्यू, एंड वी फाउंड एट 30 डिग्री, नो वी हैव कैलकुलेटेड 30 डिग्री, वी विल चेक, एक 30 डिग्री 25.98 वी गॉट, एंड दिस वन टेंजेंशियल स्ट्रेस एंड रिजल्टेंट स्ट्रेस वी गॉट, ओके आई मिनिमाइज दैट वन, हियर यू कैन सी 25.98 एंड 180.2 सेम रिजल्ट, ओके. सो हियर वी गॉट वन थिंग एंड सेकेंड वन एट 45 डिग्री शियर स्ट्रेस इज मैक्सिमम, इफ यू गो हायर पॉइंट एट हियर दिस पॉइंट यू कैन सी एट 90 डिग्री नॉर्मल स्ट्रेस इज मिनिमम, एट 0 डिग्री नॉर्मल स्ट्रेस मैक्सिमम, दैट मीन्स नॉर्मल स्ट्रेस इज चेंजिंग फ्रॉम 120 to 60 एट 90 डिग्री, दैट मीन्स इट इज मैक्सिमम एट 0 डिग्री, मिनिमम एट 90 डिग्री, वन सेकेंड मैक्सिमम एट 180 डिग्री, एंड दिस इज ऑल्सो चेंजिंग सेम शेप, हियर एट 0 डिग्री वी वाट एवर पोजिशन इज देयर एट 180 डिग्री सेम पोजिशन वी गॉट, एंड दिस लाइन विल बी कंटिन्यू इफ यू चेंज द एंगल. इफ यू वॉन्ट आई कैन सो दैट वन ऑल्सो, लेट्स रन दिस वन फॉर 360 डिग्री, यस वी गॉट फॉर 360 डिग्री, हियर यू कैन सी एट 45 डिग्री दिस वन इज मैक्सिमम, एट 135 डिग्री शियर स्ट्रेस इज मैक्सिमम, वंस अगेन लाइक दैट दैट शेप इज चेंजिंग, ओके. फ्रॉम हियर वी गॉट वन थिंग, नॉर्मल स्ट्रेस चेंजिंग विद रेस्पेक्ट टू एंगल, एट सम एंगल इट इज मैक्सिमम, एट सम एंगल दिस इज मिनिमम, दैट टू प्लेन वेयर नॉर्मल मैक्सिमम एंड मिनिमम इज नोन एज प्रिंसिपल स्ट्रेस. लेट्स फाइंड आउट प्रिंसिपल स्ट्रेस फॉर दिस केस ओनली. टू फाइंड आउट प्रिंसिपल स्ट्रेस वी हैव टू फॉर्मूला, दिस वन इज फॉर प्रिंसिपल स्ट्रेस फर्स्ट, दिस वन इज माइनर, विल डू डेरिवेशन ऑल्सो दिस वन, ओके. नाउ आई एम ओनली शोइंग यू हाउ यू कैन फाइंड आउट प्रिंसिपल स्ट्रेस. दिस इज सिग्मा वन प्लस सिग्मा टू डिवाइड बाई टू अंडर रूट दिस वन एंड हियर. फ्रॉम दिस टू फॉर्मूला वी कैन फाइंड आउट मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस इन प्लेन ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस. हियर टेन टू थीटा, वी नो दैट टेन टू थीटा विल गेट हियर, इफ आई से हियर ऑल विल बी पॉजिटिव, हियर साइन विल बी पॉजिटिव, हियर टेन एंड कॉट विल बी पॉजिटिव, हियर कॉस विल बी पॉजिटिव, ऑन दैट वे यू कैन से हियर वी विल गेट वन थीटा एंगल हियर एंड वन वैल्यू एट हियर, बिकॉज सेम वैल्यू विल गेट, सो बोथ विल बी एट 180 डिग्री चेंज, बट हियर दिस इज टू थीटा, सो वाट एवर वैल्यू विल गेट टू थीटा इक्वल टू विल गेट टू वैल्यू, वन विल बी एक्स अंदर विल बी एक्स प्लस 180 डिग्री, सो थीटा विल बी एक्स बाय टू एंड एक्स बाय टू प्लस 90, लाइक दैट मीन्स एट 90 डिग्री विल गेट टू डिफरेंट वैल्यू, प्रिंसिपल स्ट्रेस विल गेट एट 90 डिग्री, फर्स्ट वन वन एंगल, सेकेंड वन प्लस 90 डिग्री, ओके. विल सॉल्व दिस वन यूजिंग मैटलैब. टू फाइंड आउट प्रिंसिपल स्ट्रेस वी नो नॉट रिक्वायर्ड एनी एंगल, हियर वी गॉट फर्स्ट प्रिंसिपल स्ट्रेस 120, सेकेंड वन 60 डिग्री, सो यू कैन से पी वन इज हाउ मच 120
एंड सेकेंड वन विल बी वी गॉट इट 60 डिग्री टेन टू थीटा. ओके वील चेक दैट वन ऑल्सो. वी गॉट 0 डिग्री. प्रिंसिपल स्ट्रेस एंगल इज 0 एंड मैक्सिमम शियर स्ट्रेस इज 30. वी गॉट एट 45 एंगल ऑलरेडी डिस्कस. ओके सो ऑल दिस थ्री क्लियर. इफ दिस इज फॉर्मूला फॉर नॉर्मल स्ट्रेस व्हेन शियर स्ट्रेस एंड टू डायरेक्ट स्ट्रेस आर एक्टिंग दिस टाइप कंडीशन टाउ एक्टिंग सिग्मा वन सिग्मा टू ऑल आर एक्टिंग दैट टाइम दिस इज फॉर्मूला फॉर नॉर्मल स्ट्रेस एंड दिस फॉर्मूला फॉर शियर स्ट्रेस. बेस्ड ऑन द डेफिनेशन ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस सिग्मा टी विल बी 0 एट द प्लेन ऑफ प्रिंसिपल प्लेन. सो वील पुट सिग्मा टी इक्वल टू 0 मीन दिस विल बी इक्वल टू 0. फ्रॉम हियर वी गॉट दिस वी गो द राइट साइड हियर विल गेट टेन टू थीटा इक्वल टू 2 tau डिवाइड बाई सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2. ओके दिस फॉर्मूला वी गॉट प्लेन ऑफ प्रिंसिपल प्लेन एंगल ऑफ प्रिंसिपल प्लेन. ओके एंड प्रिंसिपल स्ट्रेस बट टेंजेंट ऑफ एनी एंगल वी नो दैट टेन थीटा इक्वल टू इफ आई ड्रॉ दिस टाइप इफ दिस इज ए दिस इज बी एंड दिस इज सी थीटा टेन थीटा इक्वल टू बी बाई ए लाइक दैट. ओके सो दिस विल बी हाइट बेटर आई शुड राइट हाइट एंड दिस विल बी बेस दिस वन हाइट ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल बेस ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल या राइट एंगल ट्राइंगल इक्वल टू एच बाई बी टेन थीटा इक्वल टू लाइक दैट. सो हियर दिस विल बी 2 tau एंड दिस बेस विल बी सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2. हाइट ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल विल बी 2 tau बेस ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल विल बी सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2. दिस टाइप शेप वी विल गेट. ओके नाउ डायगोनल ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल दिस डायगोनल विल बी हाउ मच बेस्ड ऑन द पाइथागोरस प्रमेय सी स्क्वायर इक्वल टू दिस पी स्क्वायर प्लस दिस विल एच एच स्क्वायर. सो सी विल बी अंडर रूट बी स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर. बेस्ड ऑन दैट वी गॉट हियर 2 values प्लस माइनस अंडर रूट सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2 स्क्वायर प्लस 2 tau स्क्वायर. सो 1 विल बी पॉजिटिव वैल्यू 1 विल बी नेगेटिव. सो वी गॉट 2 different वैल्यू फॉर डायगोनल. ओके नाउ फर्स्ट केस वी विल टेक 2 cases. फर्स्ट केस डायगोनल इक्वल टू पॉजिटिव वैल्यू वी टुक. सो साइन 2 theta इक्वल टू हाइट डिवाइड बाई डायगोनल. इन दिस डायग्राम इफ आई से साइन 2 theta विल बी दिस 2 tau डिवाइड बाई दिस डायगोनल. ओके साइन 2 theta विल बी दिस वन हाइट डिवाइड बाई डायगोनल. सो वी गॉट दिस वन. कॉस 2 theta विल बी बेस डिवाइड बाई डायगोनल. फ्रॉम दैट वी गॉट 2 formula. ओके वन फॉर साइन 2 theta वन फॉर कॉस 2 theta. नाउ वील सब्स्टिट्यूट दिस 2 values साइन 2 theta एंड कॉस 2 theta ऑन द फॉर्मूला ऑफ द नॉर्मल स्ट्रेस. सो वी विल गेट मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस. ओके एंड दिस फॉर्मूला वील पुट द वैल्यूज कॉस 2 theta एंड साइन 2 theta. सो आफ्टर सब्स्टिट्यूट एंड रीअरेंज वी गॉट दिस फॉर्मूला. यू कैन डू रीअरेंजमेंट. ओके वी ओनली सब्स्टिट्यूट द वैल्यू एंड रीअरेंजमेंट ओनली. सिग्मा 1 प्लस सिग्मा 2 डिवाइड बाई 2 दिस एवरेज ऑफ बोथ नॉर्मल स्ट्रेस अंडर रूट सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2 डिवाइड बाई 2 स्क्वायर प्लस टाउ स्क्वायर. दिस इज मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस. ओके नाउ वील सेकेंड केस वील टेक नेगेटिव वैल्यू ऑफ डायगोनल. विल टेक नेगेटिव वैल्यू ऑफ डायगोनल एंड इन दिस ट्राइंगल
साइन थीटा विल बी दिस वन डिवाइड बाई दिस वन, बट हियर दिस डायगोनल वैल्यू इज नेगेटिव वन. फिर वी पुट नेगेटिव एंड कॉस टू थीटा बेस डिवाइड बाई डायगोनल. फ्रॉम दैट वी गॉट साइन टू थीटा कॉस टू थीटा. सब्सटीट्यूट दैट टू वैल्यू ऑन द फॉर्मूला ऑफ नॉर्मल स्ट्रेस. वी गॉट अनदर वन, दिस वन विल बी सेकेंड प्रिंसिपल स्ट्रेस सिग्मा पी टू एंड फर्स्ट वन इज सिग्मा पी वन, दिस वन सिग्मा पी वन फर्स्ट प्रिंसिपल स्ट्रेस एंड दिस इज एंगल फॉर टेन टू थीटा. ओके फ्रॉम हियर ऑल क्लियर. एंड वन मोर थिंग, बोथ प्रिंसिपल स्ट्रेस विल बी ऑलवेज एट 90 एंगल. नाउ वील फाइंड आउट मैक्सिमम शियर स्ट्रेस. टू फाइंड आउट मैक्सिमम शियर स्ट्रेस वी शुड डिफ्रेंशिएट विद रेस्पेक्ट टू थीटा इक्वल टू जीरो. सो आइदर वील गेट मैक्सिमम और मिनिमम शियर स्ट्रेस. दिस फॉर्मूला फॉर शियर स्ट्रेस सिग्मा टी डिवाइड विद रेस्पेक्ट टू थीटा वी विल डिफ्रेंशिएट. इफ यू डिफ्रेंशिएट दैट वन वी गॉट दिस फॉर्मूला. मीन्स एट टेन टू थीटा एट दिस एंगल यू कैन से थीटा इक्वल टू वन बाई टू टेन इनवर्स. फ्रॉम दिस फॉर्मूला टेन टू थीटा इक्वल टू सिग्मा टू माइनस सिग्मा वन डिवाइड बाई टू टाउ विल गेट थीटा एंगल वेयर शियर स्ट्रेस विल बी मैक्सिमम आर मिनिमम. ओके एंड मैक्सिमम वैल्यू विल बी दिस वन. दिस इक्वेशन गिव द कंडीशन फॉर मैक्सिमम एंड मिनिमम शियर स्ट्रेस. इफ टेन टू थीटा इक्वल दिस वन साइन टू थीटा इक्वल टू विल गेट सिमिलर टू प्रीवियस वन. डायगोनल विल बी विच वन, दिस वन डायगोनल टू टाउ स्क्वायर प्लस दिस वन अंडर रूट दिट वन. सो वी गॉट टू वैल्यूज. इफ यू सब्स्टिट्यूट दिस साइन टू थीटा एंड कॉस टू थीटा इन फॉर्मूला ऑफ शियर स्ट्रेस फॉर्मूला सिग्मा टी विल गेट दिस वन. दिस इज शियर स्ट्रेस फॉर्मूला एंड आफ्टर सब्स्टिट्यूट वी गॉट दिस वन. दिस इज मैक्सिमम शियर स्ट्रेस सिग्मा टी मैक्स. इफ यू यूज प्लस मैक्सिमम, इफ यू यूज नेगेटिव माइनस. द सेकेंड मेथड टू फाइंड द प्लेन ऑफ मैक्सिमम शियर स्ट्रेस इज टू फाइंड आउट फर्स्ट प्रिंसिपल प्लेन प्रिंसिपल स्ट्रेस. ओके लेट्स इज द एंगल ऑफ प्रिंसिपल प्लेन विथ प्लेन बी सी. दिस वन प्लेन बी सी. ओके देट वन थीटा एंगल. देन द प्लेन ऑफ मैक्सिमम शियर स्ट्रेस विल बी थीटा वन प्लस 45 एंड सेकेंड प्लेन विल बी थीटा वन प्लस 135. बोथ सिग्मा टी मैक्स एंड मिनिमम आर एट 90 डिग्री एंड शियर स्ट्रेस विल बी मैक्सिमम आफ्टर द 45 डिग्री ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस. लेट्स सॉल्व सेकेंड प्रॉब्लम. प्रॉब्लम टू. एट पॉइंट विथ इन ए बॉडी सब्जेक्टेड टू टू म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शन स्ट्रेस इज मिसिंग हियर. द स्ट्रेसेस आर स्ट्रेस वैल्यू गिवन एज वन इज 80 न्यूटन पर एम स्क्वायर टेंसाइल सेकेंड वन दिस इज सिग्मा वन दिस विल बी सिग्मा टू. ईच ऑफ द एबो स्ट्रेस इज एकम्पनाइड बाई ए शियर स्ट्रेस ऑफ 60 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर. सो टाउ इज गिवन शियर स्ट्रेस ऑफ 60 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर गिवन. डिटरमाइन द नॉर्मल स्ट्रेस शियर स्ट्रेस रिजल्टेंट स्ट्रेस ऑन ऑब्लिक प्लेन इंक्लाइन एट 45 डिग्री विद द एक्सिस ऑफ माइनर टेंसाइल स्ट्रेस गिवन अस. फर्स्ट ड्रॉ द डायग्राम बेस्ड ऑन द कंडीशन. दिस एंगल इज 45 बेस्ड ऑन द पोजिशन. सिग्मा वन सिग्मा टू गिवन अस. दिस टाउ वैल्यू ऑल्सो गिवन अस 60. टू फाइंड आउट नॉर्मल स्ट्रेस वी हैव ऑलरेडी वन फॉर्मूला. बेस्ड ऑन दैट वी कैन फाइंड आउट द एंसर. सिग्मा एन इक्वल टू सिग्मा वन प्लस सिग्मा टू डिवाइड बाई टू प्लस सिग्मा वन माइनस सिग्मा टू डिवाइड बाई टू
cos 2 theta plus tau sin 2 theta. This is formula for sigma n. If you put the value, you will get the answer. There is no problem. Shear stress also you can find out using formula of shear stress. Tangential stress, okay. Resultant stress also you can find out using formula of this one. We should also find out principal stress and principal strain with same condition. We want to find out. For that we have to find out principal stress, we have formula sigma 1 plus sigma 2 divided by 2, this one, to minor principal stress, to find out angle of principal stress pen and sigma t maximum. We have all this formula. From here also we can find out the principal stress and principal strain. Sorry, principal stress and minor principal stress. Okay, we will solve the same problem using MATLAB. Let's try. Okay, see here you can see sigma 1 given as 80 degree, this one 40, and this one tau equal to 60. I am checking from 0 to 180 degree. Yes, we got the answer. This straight line is showing for normal stress variation. At 0 degree we got 80. Why? Here we applied this condition sigma 1, sigma 2, tau, all this condition we applied, these three condition. Based on we got normal stress, this straight line, resultant stress, this red one, and tangential stress, this one. Here you can see it put at some angle. Here I should click, then I can check. You can see how it is increasing at 34, 35 degree, 123. In between 36 and 35 there is one angle, okay, where tangential stress is maximum. Here maximum principal stress is 123.23245, second one minus 3.24, angle is 35.78, tau maximum is 63.28. we can check that one, where is tau is maximum. Same thing we got here, 63 point something, no, here we are getting. And that way you can say normal stress is changing and resultant stress also changing with respect to angle. So at here one principal stress will get here and second one will get here, both will be 90 degree apart.